أقول وبالله التوفيق. الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وصلى الله على النبي المصطفى المختار وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللہ رب العزت کی توفیق سے کتاب الحج، عمدۃ الاحکام کی کتاب الحج کو پڑھنے کا جو مبارک سلسلہ ہم نے رمضان کے بعد شروع کیا تھا، آج ہم اس کے دوسرے سیشن میں حج کی احادیث کی شرح کرنے جا رہے ہیں، اور آج کے ابواب کے اندر باب حرمت مکہ اور آنے والے ابواب ہیں. تو چونکہ حج کا جو رکن ہے اس کے بارے میں ہم پہلے بھی گفتگو کر چکے ہیں، تو آج کا درس ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھنے سے ہی شروع کرتے ہیں. پہلی حدیث حضرت ابو شریح خویلد بن عمر الخزاعی العدوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے. حضرت ابو شریح اپنی کنیت سے مشہور تھے. انہ قال لعمر بن سعید بن العاص، انہوں نے حضرت عمر بن سعید بن عاص سے کہا، اور جو عمر بن سعید بن عاص تھے، تھوڑا سا اس حدیث کا بیک گراؤنڈ سمجھ لیجئے تاکہ یہ حدیث سمجھنے میں آسانی رہے. حضرت عمر بن سعید بن عاص جو تھے، یہ جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے یزید، یہ ان کے گورنر تھے، اور انہوں نے، آپ کے علم میں ہے کہ اختلافات تھے جو اسلامی حکومت کے اندر، حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ مکہ کے اندر تھے حاکم، ان کے درمیان اور عبد الملک بن مروان اور یزید، اور یزید کے بعد عبد الملک بن مروان، ان کے درمیان جو اختلافات تھے. تو بہرحال وہ ہمارا موضوع نہیں. مختصر یہ کہ عمر بن سعید بن عاص نے یہ ارادہ کیا کہ وہ مکہ پر چڑھائی کرے. اب آپ کے علم میں ہے کہ مکہ حرمت والی جگہ ہے، کسی کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ مکہ کی حرمت کو پامال کرے، وہاں لڑائی کے ارادے سے داخل ہو. اب جب ابو شریح کو یہ پتہ چلا کہ عمر بن سعید مکہ پر چڑھائی کا ارادہ رکھتے ہیں حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، تو ابو شریح نے ان کو نصیحت فرمائی. اچھا، یہاں پر عامر بن سعید کے بارے میں کیا تفصیل ہے؟ وہو یبعث البعوث الی مکہ، اور حضرت عامر بن سعید جو ہیں وہ مکہ کی طرف لشکروں کو بھیجا کرتے تھے، وہ مکہ کی طرف لشکروں کو بھیجا کرتے تھے. تو ابو شریح نے کیا فرمایا؟ اذن لی ایہا الامیر، اے امیر مجھے اجازت دیجئے. کیا اجازت؟ ان احدثک قولا، کہ میں آپ کو ایک ایسی بات بتاؤں، قام به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الغد من یوم الفتح، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے یوم الفتح کے اگلے دن. آپ دیکھیں، تاکید کے لیے حضرت ابو شریح یہ فرماتے ہیں، مقصد یہ تھا کہ عمر بن سعید بن عاص کو اس کام سے منع کریں کہ مکہ پر چڑھائی مت کریں، لیکن انہوں نے تاکید کے لیے کیا کہا؟ کہنے لگے سمعت ہو اذنایا، میرے کانوں نے یہ بات سنی ہے، میرے کانوں نے یہ بات سنی ہے، ووعاہ قلبی، اور میرے دل نے اس بات کو یاد کر لیا. وعا ہوتا ہے پختگی سے اپنے اندر ٹھہرا لینا. وہ اب صورت ہو آئینایا، اور میری آنکھوں نے ان کو دیکھا. مطلب یہ ہے کہ ابو شریح یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں، مطلب یہ جو حدیث آپ کو بتانے والا ہوں، یہ میں نے کسی سے نہیں سنی، میرے کانوں نے سنی، میرے دل نے اس کو یاد کیا، اور میری آنکھوں نے اس کو دیکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حین تکلم بہ، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرما رہے تھے.
क़ुरबान जाएँ हज़रत अबू शुरैह की किस्मत के कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस हदीस को सुना। तो कितने प्यारे अल्फाज हैं जो उन्होंने हदीस को बयान करते हुए कहे, मेरे कानों ने इस हदीस को सुना है, मेरे दिल ने याद किया है, तब मैं अपनी इन आँखों से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख रहा था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस को बयान फरमा रहे थे। तो क्या किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अन्नहु हमीदल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की हमद की, वो अस्ना अलै और अल्लाह की सना की, सुम्मा काला फिर फरमाया, इन मक्का हर्रमहुल्लाह, बेशक जो मक्का है ना अल्लाह ने इसको हुर्मत वाला बनाया है, वलम युहर्रिम हन्नास, और लोगों ने इसको हुर्मत वाला नहीं बनाया। मक्का को अल्लाह ने हुर्मत अता की है, लोगों ने कोई इसको हुर्मत वाला नहीं बनाया। लोगों ने बनाया होता तो फिर मतलब आज उसकी हुर्मत होती कल ना होती, लेकिन जब अल्लाह ने हुर्मत अता की तो ये हुर्मत अबदी है। फला यहिल्लु लिम्रिइन युमिनु बिल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी बंदे के लिए ये हलाल नहीं है, जायज़ नहीं है, लिम्रिइन मतलब लिर्रजुलिन, किसी आदमी के लिए, युमिनु बिल्लाहि जो अल्लाह पर ईमान रखता हो, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर ईमान रखता हो, क्या जायज़ नहीं है, अन यस्फिक बिहा दमन कि वो मक्का में खून बहाए, वला यअवीद बिहा शजरतन और ना ही ये जायज़ है कि वो मक्का में कोई दरख्त उखेड़े, उसके लिए जायज़ नहीं है कि मक्का में खून बहाए या दरख्त को उखेड़े, किसी बंदे के लिए ये जायज़ नहीं है। अल्लाहु अकबर। तो आप देख लीजिए, ये हज़रत अबू शुरैह हैं जिन्होंने ये हदीस बयान की। किससे बयान की इन्होंने, हज़रत आमर बिन सईद से। जैसे कि मैंने बताया कि बयान करने की वजह क्या थी, बयान करने की वजह यह थी कि जो हज़रत आमर बिन सईद थे वो हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर के लिए मक्का पर चढ़ाई का इरादा रखते थे। और देख लीजिए अबू शुरैह रदी अल्लाह तआला अन्हु ने किस तरह से अपने फ़र्ज़ को अदा किया, मतलब जो दावत जो उन्होंने अहदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी थी, वो जो आए ना ला यखाफून फिल्लाहि लौमत लाइम, अल्लाह के ऐसे बंदे जो किसी मलामत करने वाले की मलामत से नहीं डरते, किसी मलामत करने वाले की मलामत से नहीं डरते। अच्छा, यहाँ पर वल्लाहु आलम किसी गलती की वजह से स्लाइड में ना पूरी हदीस नहीं है, पूरी हदीस में आपको पढ़कर सुना देता हूँ। इससे आगे अल्फाज ये हैं, फ़इन अहदुन तरख़्ख़स बिक़िताल रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ूलू, अगर कोई आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स मेरे बाद आए और आकर वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किताल से दलील पकड़े कि देखे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तो फतह मक्का के मौके पर मक्का में किताल किया था, अगर कोई शख्स आकर ये कहे फ़क़ूलू, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम उस शख्स से कहना, इन अल्लाह कद आज़िन लि रसूलिही, बेशक अल्लाह ने अपने रसूल को इजाज़त दी थी, वलम यअज़न लकुम, अल्लाह ने तुम्हें तो इजाजत नहीं दी, ये खास इजाजत थी अल्लाह की अपने रसूल के लिए, उसके अलावा किसी के लिए यह इजाजत नहीं है, तुम्हारे लिए तो अल्लाह ने तुम्हें तो यह इजाजत नहीं दी। वा इन्नमा उज़िन ली सा'अतन मिन नहारिन, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने मुझे भी जो इजाजत दी थी ना वो दिन की एक घड़ी इजाजत दी थी। दीगर रिवायात के अंदर मुसनद अहमद की रिवायत में उसे एक घड़ी की तफसीर आई है, तुलुवे आफ्ताब से लेकर असर तक का वक्त है। तो फरमाया मुझे भी दिन की एक घड़ी इसकी इजाज़त दी गई थी। वक़द आदत हुर्मतुहा अल्योम का हुर्मतिहा बिल अम्स, फिर मक्का की हुर्मत ऐसे ही लौट आई जैसे कि कल इसकी हुर्मत थी, मक्का की हुर्मत ऐसे ही लौट गई जैसे कि कल इसकी हुर्मत थी। मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी कल जिस तरह मक्का बिल्कुल हलाल नहीं था, तो आज भी बिल्कुल जो घड़ी गुजर गई तो उसके बाद मेरे लिए भी इसकी हुर्मत ऐसे ही हो चुकी है जैसे कल थी। अल्लाहु अकबर। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात करने के बाद फरमाया, फलयुबल्लिगि शाहिदुल गाइबा, जो बंदा यहां हाजिर है वो गाइब को, जो यहां हाजिर नहीं है उसको भी जाकर बता दे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मक्का की हुर्मत
को हलाल करने का, वहाँ पर क़िताल करने का जो इजाज़त दी थी अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो सिर्फ़ तुलुए आफ्ताब से लेकर असर तक थी और वो वक्त गुज़र चुका। ये हर बंदा जो यहाँ पर मौजूद है, शाहिद का मतलब है जो यहाँ पर मौजूद है, गायब का मतलब है जो मौजूद नहीं है, पीछे है, यहाँ वाले बाद वालों को जाकर बता दें। फ़कील अली अबी शुरैह, अबू शुरैह से ये कहा गया, मतलब जिनको हज़रत अबू शुरैह ये हदीस सुना रहे थे उनसे ये कहा गया, मा क़ाल लका, फिर आपको क्या फरमाया उन्होंने, अमर बिन सईद ने आपको क्या फरमाया जब आपने उन्हें ये हदीस बयान की, वो मक्का पर चढ़ाई का इरादा रखते हैं और आपने उन्हें वो हदीस बयान की है कि मक्का पर चढ़ाई जायज़ नहीं है, तो क्या फरमाया अमर बिन सईद ने, काला, उन्होंने कहा, अना अअलमु बिज़ालिका मिनक, अमर बिन सईद कहने लगे मैं आपसे ज़्यादा इस हदीस को जानता हूँ, या अबा शुरैह, ए अबू शुरैह। फिर उन्होंने एक तावील की, मक्का की हुरमत से मुराद उन्होंने किताल नहीं लिया बल्कि उन्होंने एक अपनी तरफ से तावील की जो बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है, बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ये कैसे मुमकिन है जो उन्होंने तावील की। उन्होंने ये इस्तदलाल करना चाहा कि मक्का की हुरमत से मुराद ये नहीं है कि वहाँ पर लड़ाई वगैरह ना हो सके, बल्कि उन्होंने क्या कहा, क्या मुराद है, इन्नल हरम ला युईदु आसियन, मतलब ये है कि हरम किसी गुनागार बंदे को पना नहीं देगा, वला फारन बिदमीन, और ना ही जो खून कर कर भागा हुआ है ना बंदा, ना ही हरम ऐसे बंदे को पना देगा, वला फारन बिखरबतिन, खरबा कहते हैं खयानत करने वाला, और ना ही ऐसा शख्स जो खयानत करने वाला है हरम किसी ऐसे बंदे को पना देगा, जो खयानत करके भागा है, जो किसी का खून करके भागा है, या जो गुनाहगार है, हरम किसी बंदे को पनाह नहीं देता। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने मक्का की हुरमत से ये मुराद ले लिया, हालांकि मक्का की हुरमत से ये मुराद तो नहीं है, मक्का की हुरमत से यही मुराद है कि वहाँ पर किसी को कत्ल नहीं किया जाएगा और दीगर चीज़ें आगे आ रही हैं, शिकार नहीं किया जाएगा, किसी को नुकसान नहीं पहुँचाया जाएगा, अगर कोई गुमशुदा चीज़ किसी को मिली है तो उस चीज़ को नहीं उठाया जाएगा सिवाय उसके जो ऐलान करने वाला है, तो मक्का की हुरमत से यही मुराद है। लेकिन चूंकि अमर बिन सईद जो थे वो अब गवर्नर थे और उन्होंने सिपा सलार थे, उन्होंने मक्का पर चढ़ाई करनी थी, तो उन्होंने क्या किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की तावील कर दी, और उसी मौके पर सहाबा किराम में से जो मौजूद थे उन्होंने उनको तंबीह की, जिस तरह के अबू शुरैह ने अपना हक अदा किया। तो इसे हमें यह भी पता चलता है कि अगर हमारे इल्म के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस है तो हम उस हदीस को बयान कर दें और हम किसी मलामत करने वाले की मलामत से ना डरें, जिस तरह के हजरत अबू शुरैह रदी अल्लाह ताला अन्हु ने किया। अल्लाह अकबर। दूसरी हदीस की तरफ चलते हैं जी, और ये इस हदीस का मौजू भी मक्का की हुरमत है। अन अब्दुल्लाह इब्ने अब्बासिन, और ये हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास की हदीस है रदियल्लाहु अन्हुमा, قال कहते हैं قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के रसूल صلى الله عليه وسلم ने फरमाया, कब फरमाया, यौम फतह मक्का, मक्का की फतह के दिन, क्या फरमाया, ला हिजरता, कोई हिजरत नहीं है, वलाकिन जिहाद व निया, लेकिन जिहाद और नीयत, कोई हिजरत नहीं है लेकिन जिहाद और नीयत, क्या मतलब, मतलब ये है कि अच्छा अब यहाँ पर साथ साथ हम शरह भी करते जाते हैं ताकि हदीस समझने में आसानी रहे। यहाँ पर फुकहा के दरमियान या हदीस की शरह करने वाले उलमा के दरमियान इख्तिलाफ है कि इससे क्या मुराद लिया जाएगा, बोले इससे क्या मुराद लिया जाएगा, मतलब जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमा दिया ना ला हिजरता, अल्लाहु अकबर, जो ये फरमा दिया कि ला हिजरता, इससे क्या मुराद है। अब दो तरह की अकवालें, या तो इससे मुराद है कि जो मक्का से मदीना की तरफ हिजरत थी चूँकि अब मक्का फतह हो चुका तो आज के बाद मक्का से मदीना कोई हिजरत नहीं है, और यही दुरुस्त बात है, इस हदीस से यही मुराद है कि मक्का से मदीना हिजरत नहीं है। कुछ उलमा ने इसे यह मुराद लिया कि नहीं, आज के बाद हिजरत है ही नहीं, क्योंकि हिजरत यही थी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा ने कर ली,
लेकिन वल्लाहु आलम इतना हदीस को ख़ास कर देना सिर्फ उस हिजरत के साथ, वल्लाहु आलम ये दुरुस्त मालूम नहीं होता। अब हिजरत नहीं है तो फिर क्या है? वलाकिन जिहाद व निया, लेकिन जिहाद है और नियत है। जिहाद का सवाब है, या कोई जिहाद करने की नियत करता है या हिजरत करने की नियत करता है तो उसका सवाब है। हाँ, ये वाली नेकियां बाकी हैं, अलबत्ता हिजरत वाली नेकी बाकी नहीं है। वस्तुन फिर तुम फन फिरू, और जब तुम से निकलना तलब किया जाए कि दुश्मन के मुकाबले के लिए निकलो, तो फन फिरू फिर निकलो, निकलो दुश्मन के मुकाबले के लिए। वकाला यौम फतह मक्का, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का की फतह के दिन फरमाया, इन हादल बलद हर्रमहुल्लाहु यौम खलक समावाति वल अर्द, ये जो जगह है मक्का, अल्लाह ने इसको हुरमत अता की है। कब से हुरमत अता की? अल्लाह ने यौम खलक समावाति वल अर्द, जिस दिन से अल्लाह ने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया, अल्लाह ने उस दिन से इस मक्का वाली जगह को हुरमत अता की है। फहुआ हराम उन भी हुरमतिल्लाहि इला यौमिल क़ियामा, अब ये मक्का अल्लाह की हुरमत के साथ क़यामत तक के लिए हराम है, इसकी हुरमत है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वा इन्नहु लम यहिल अल-क़िताहु फीहि लिअहदिन क़ब्ली, मक्का के अंदर किताल करना हलाल नहीं रहा मुझसे पहले किसी एक के लिए, लिअहदिन किसी एक के लिए। वलम यहिल ली लसअतन मिन नहारिन, और मेरे लिए भी दिन की एक घड़ी हलाल किया गया। मेरे लिए भी जो हलाल किया गया ना, ये सिर्फ दिन की एक घड़ी। फहुआ हराम उन भी हुरमतिल्लाह इला यौमिल क़ियामा, अब वो घड़ी गुजर गई तो अब ये हलाल नहीं है क़यामत के दिन तक। आप समझे ना बात को, मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का के मौके पर जो आपको इजाज़त दी गई थी मक्का में खून बहाने की, अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ की एहतियात कर रहे हैं कि ऐसा ना हो कि बाद वालों में से भी कोई हुक्मरान आए, वो मक्का पर चढ़ाई का इरादा करना चाहे तो वो ये दलील पकड़े कि देखें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तो मक्का पर चढ़ाई की थी। इसलिए बार बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तंबीह फरमा रहे हैं, एक एक हदीस में दो दो मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तंबीह फरमा रहे हैं कि मुझसे पहले भी किसी के लिए हलाल नहीं किया गया मक्का को, मुझ के बाद भी किसी के लिए नहीं है, यह दरवाजा बंद हो चुका, और मेरे लिए भी हमेशा हमेशा के लिए हुरमत को हलाल नहीं किया गया, बल्कि सा'अतन मिन नहार, दिन की एक घड़ी है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का की हुरमत से क्या मुराद है? ला युअदु शौकुहु, इसके कांटों को नहीं उखेड़ा जाएगा, मतलब मक्का के अंदर जो झाड़ियां वगैरह है ना उन्हें भी नहीं उखेड़ा जाएगा। वला युनफ़रु सईदहु, और जो मक्का का शिकार वगैरह है उसको नहीं भगाया जाएगा, शिकार वगैरह नहीं किया जाएगा। और बाज़ ने इस हदीस की शर्म में भी कहा कि ये भी नहीं है कि मक्का को यानी शिकार को भगा भगा के मक्का से बाहर लेकर जाया जाए और फिर उधर शिकार कर लिया जाए, जिस तरह वो बनी इसराइल ने तावील की थी जिन्हें मछलियाँ पकड़ने से मना किया गया, तो उन्होंने क्या किया, वो हफ्ते की रात को ही, हफ्ते से पहले ही वो मछलियां अलग तालाब में जमा कर लेते हैं और फिर वहां से शिकार कर लिया करते थे, और कहते देखिए हमें बाहर से समुंदर से मना किया गया, हम समुंदर से तो शिकार नहीं कर रहे। समझाइए आपको, ये दो चीजें, वो तीसरी चीज वला यल तकीतु लुक तता हो, जो मक्का की गिरी हुई चीज है उसको भी नहीं उठाया जाएगा, इल्ला मन अर्रफहा, सिवाय उस बंदे के जो उसका ऐलान करे। हाँ, जो बंदा ऐलान करना चाहे ना, ठीक है, वो उस चीज को उठाकर उसकी निशानी वगैरह के कोई बताकर ले ले किसी की, अगर कोई रकम या कोई चीज गुम हुई है, या फिर माशाल्लाह जदीद दौर के अंदर जिस तरह मस्जिद हराम और मस्जिद नबी के साथ एक बाकायदा इदारा है, कोई भी गुमशुदा चीज है आप उसको उठा लीजिए, लेने की नीयत से नहीं तब जायज़ नहीं है, बल्कि उसको जाकर जमा करवा दीजिए उस इदारे के अंदर, ये जायज है। चौथी चीज बयान फरमाई, वला युख्तला खला हो, कि जो मक्का की घास वगैरह है उसको भी नहीं उखेड़ा जाएगा। खला किसके लिए इस्तेमाल होता है? घास के लिए। मक्का की घास वगैरह को भी नहीं उखेड़ा जाएगा। फकाल अल अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु, तो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं, या रसूल अल्लाह,
ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इल्लल इदखिरा, ये जो इज़खिर घास है ना, इसकी इजाजत दे दीजिए, इसको उखेड़ने की इजाजत दे दीजिए मक्का की हुरमत या हरम की हुदूद के अंदर भी। क्यों? फइन्नहु लिकैनिहिम व बुयूतिहिम, क्योंकि इज़खिर जो घास है ना, ये कैन कहते हैं लोहार को, ये लोहार के लिए है, वो भट्टी में डालकर इससे आग वगैरह जलाता है, लोहे को तपाता है, ये उसके लिए है। वह बुयूतिहिम, और लोगों के घरों के लिए है, तो इसकी इजाजत दे दीजिए। इस घास को छतों वगैरह पर डाला जाता है। फकाला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इल्लल इज़खिर, हाँ ठीक है, इज़खिर की इजाजत दे दी, इज़खिर की इजाजत दे दी कि वो उसको काटा जा सकता है, उसके अलावा मक्का के दरख्त वगैरह या घास फूस वगैरह को नहीं काटा जा सकता। अल्लाहु अकबर, ये मक्का की हुरमत है। अल-क़ैन का क्या मतलब है? अल-हद्दाद मतलब लोहार। अब आते हैं जी मक्का की, जहां हुरमत का जिक्र आया, अब मक्का के अंदर शिकार नहीं किया जा सकता, इंसान को या किसी जानवर को कत्ल नहीं किया जा सकता, तो वहीं पर शरीयत के अंदर कुछ जानवरों को इस्तिस्ना हासिल है कि इनको कत्ल किया जा सकता है, जिस तरह पौधों के अंदर इज़खिर नामी घास को इस्तिस्ना हासिल है, ऐसे ही है ना। तो वो जानवर कौन से हैं ना? बाब है जी, बाब उ मा यजूज़ कत्लहू, ये बाब है उसके बयान के बारे में जिनका कत्ल करना जायज़ है, वो चीज़ें जिनका कत्ल करना जायज़ है। अन आयशा रदी अल्लाहु अन्हा, हज़रत आयशा रदी अल्लाहु अन्हा से रवायत है, अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉल, ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खम्सुम मिनद दवाबि कुल्लुहुन्ना फासिक, पांच जानवर ऐसे हैं सारे के सारे फासिक हैं। ये पांच के पांच जानवर क्या हैं? फासिक हैं। युक्तल नफिल हरम, इन पांच के पांच जानवरों को हरम के अंदर भी कत्ल किया जाएगा, मतलब इनको इस्तिस्ना हासिल है। ये नहीं कि इन पांच में से कोई जानवर देखे और उसको इस वजह से छोड़ दे कि मक्का हुरमत वाली जगह है, इस जानवर को नहीं कत्ल किया जाएगा, नहीं, हरम की हुदूद के अंदर भी इन जानवरों को कत्ल कर दिया जाएगा। ये जानवर कौन से हैं जी? नंबर एक अल गुराब, कौवा। नंबर दो अल हिदा, चील। नंबर तीन वल अकरब, और बिच्छू। नंबर चार वल फ़रतु, और चूहा। नंबर पांच वल कल्बुल अकूर, और बाउला कुत्ता। अज़्ज़कुमुल्लाह, ये पांच जानवर ऐसे हैं कि इन्हें हरम की हुदूद के अंदर भी कत्ल कर दिया जाएगा। अदरवाइज किसी जानवर को हरम की हदूद के अंदर शिकार करना या कत्ल करना यह जायज नहीं है। अब ये पांच क्यों? क्योंकि ये पांच के पांच, देखिए इनके लिए हदीस में लफ्ज क्या इस्तेमाल हुआ है? फासिक। और निचली हदीस देखिए सही मुस्लिम की, तुक्तलु खम्सुन फवासिकु फिल हिल वल हरम, पांच को कत्ल किया जाएगा, ये फवासिक हैं हिलो हरम के अंदर। हिल कहते हैं ना जो हरम की हदूद से बाहर है, चाहे ये हरम की हदूद से बाहर है या हरम की हदूद के अंदर है, इन्हें कत्ल किया जाएगा। गुराब, अच्छा उलमाए किराम ने कहा ये जो हमारे यहाँ ब्लैक कलर का कौवा है, इससे मुराद वो गुराब नहीं है, इससे मुराद वो एक चितकबरा कौवा है जो बहुत नुकसान देता है, खासकर कदीम ज़मानों में जब घर कच्चे वगैरह होते थे, लोग अपना सामान बाहर रख देते थे, तो ये अक्सर कौवा चील वगैरह लोगों का सामान ले उड़ते थे और नुकसान का बाइस बनते थे। फवासिक इसीलिए कहा गया कि ये लोगों के लिए नुकसान का बाइस बनते हैं, बाकी अकरब है, जहर बात है, वो डस लेता है, नुकसान का बाइस बनता है। अल्फ़रतु है, चूहिया है। चूहिया क्या करती है? एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी एक वाकया पेश आया कि एक चूहिया ने वो चराग को उंडेला और उसके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस चटाई पर या जिस कपड़े पर तशरीफ़ फरमाते उसको आग लगा दी। तो ये शरीर जानवर है, ये शरीर हशरातुल अर्ज में से है, चूहिया वगैरह। और कल्बुल अकूर, अकूर की आगे मतलब हर कुत्ते को नहीं कत्ल किया जाएगा जो अकूर है, बाउला कुत्ता हो चुका है, दूसरों को काटना शुरू हो गया, उसको कत्ल किया जाएगा।
अलहिदातु बिकसर हाई व फतह दाल। अलहिदा का मतलब क्या है जी? चील वगैरह। चलिए जी, ये हमारा बाब हुआ जिन जानवरों का कत्ल करना जायज़ है। अब हम आते हैं अगले बाब की तरफ और वो है बाबु दुखूली मक्का तबगैरही। मक्का और मक्का के अलावा बाकी किसी जगह पर या फिर मक्का में दाखिल होने का और उसके अलावा बाकी कुछ चीज़ों का बाब। क्या मतलब? मतलब ये है कि इस बाब के अंदर मक्का में दाखिले का तज़किरा भी आएगा और कुछ और अहकाम मसाइल भी आएंगे। और इमाम अब्दुल गनी अल मक़दसी रहिमहुल्लाह इसमें हदीस लेकर आए हैं हज़रत अनस बिन मालिक की। क्या अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु की रवायत है कि अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दखला मक्का आम अल फतह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिल हुए फतह के साल। जिस साल मक्का को फतह किया गया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिल हुए, वो अला रसिहिल मिगफरु, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक पर मिगफर था। मिगफर किसको कहते हैं जी? मिगफर कहते हैं खोद को, वो जो एक लोहे की बनी हुई टोपी है जिसे जंग के अंदर इस्तेमाल किया जाता था ताकि दुश्मन के वार से महफूज रहा जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक पर मिगफर था खोद। फलम्मा नज़ाहू, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अब चूंकि मक्का में दाखिल हो गए, मक्का फतह हो गया, जंग का खदशा टल गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खोद को उतारा। जाअहु रजुलुन, एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, फ़काला, और वो कहने लगा कि इब्नु खतलिन मुतअल्लिकुन बिअस्तारिल काबा। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो इब्ने खतल है ना, वो काबा के पर्दों के साथ चिपटा हुआ है। फ़काला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया उख्तलूहू, वहां जाकर उसको कत्ल कर दो। अब इब्ने खतल कौन था? इब्ने खतल ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ताख था, जो आप अलैहि सलातो वसलाम की गुस्ताखियां किया करता। इसने दो लोंडियां रखी हुई थीं, तो ये क्या किया करता था कि उन लोंडियों को शार लिख कर दिया करता, फिर वो जाकर पूरे मक्का में वो शार पढ़ा करती थी, उनको गुनगुना कर पढ़ा करती थी, और उन अशार के अंदर ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन इस्लाम के बारे में तरह तरह की बातें करता, गुस्ताखी अमेज़। अब चूंकि याद रखिएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ात के लिए किसी से इंतकाम ना लेते। हज़रत आयशा फरमाती हैं, मन तकमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नफ्सी ही, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपनी जान के लिए किसी से इंतकाम नहीं लिया। हाँ, अगर देखते कि अल्लाह की हुरमत को पामाल किया जा रहा है तो फिर अल्लाह के लिए इंतकाम लिया करते थे। अब देखें, जो किसी भी नबी रसूल की गुस्ताखी करता है ना, दर हकीकत वो हुरमत को पामाल कर रहा होता है, मुकाम रिसालत की, दीन इस्लाम की। और नबी की गुस्ताखी गोया ये अल्लाह की भी गुस्ताखी है, क्योंकि अल्लाह ने ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस मुकाम पर फाइज किया। तो इस वजह से ये इतना शनी और इतना बुरा काम है, बड़ा गुनाह है कि इसकी मुआफ़ी शरीयत इस्लामिया में है ही नहीं। बाज़ उलमा ने तो यहाँ तक कहा कि अगर गुस्ताख़े रसूल तोबा भी करे तो उसको फिर भी कत्ल किया जाएगा। अब हुआ ये कि इब्ने खतल ने जब देखा कि मक्का तो फतह हो गया, मुसलमान तो आ गए, और मैं तो बहुत तकलीफ़ पहुँचाया करता था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने अशआर वगैरह के ज़रिए, तो अब मुझे तो नहीं छोड़ेंगे। तो इसने क्या किया, ये जाकर बैतुल्ला की कपड़े के साथ लिपट गया, उसके गुलाफ के साथ लिपट गया, ताकि मुझे कत्ल ना किया जाए। यानी इसके दिल में ये था कि सहाबा किराम देखेंगे कि बंदा जो है वो बैतुल्ला के कपड़ों के साथ लटका हुआ है, तो उसको नहीं कत्ल किया जाएगा। तो वाकईतन ऐसे ही हुआ, सहाबा किराम के दिल में ख्याल आया कि चले मक्का में तो किताल की इजाज़त दी गई है, लेकिन बैतुल्ला के अंदर और फिर बैतुल्ला में भी काबतुल्ला के गुलाफ के साथ लिपटा हुआ है। तो वो गए जाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्होंने पूछा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अगर
काबा की चादरों के साथ भी लिपटा हुआ है तो उसको कत्ल करो। अल्लाह अकबर। तो क्यों? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ना सिर्फ मक्का के अंदर हरम की हदूद बल्कि मस्जिद हराम और काबतुल्ला इन तमाम चीज़ों की हुरमत को हलाल कर दिया गया था कुछ वक्त के लिए, एक दिन का कुछ हिस्सा। तो अब चाहे वो वहां पर है, जाओ उसको वहां भी कत्ल करो। अगली हदीस हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा की कि अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखल मक्का ता मिन कदाइन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिल हुए कदा नामी जगह से, कदा नामी जगह से मक्का में दाखिल हुए, मिन सनीयतिल उलियल्लती बिलबतहा, ये जो बतहात की तरफ जो एक बुलंद पहाड़ी है, पहाड़ी उस तरफ से, घाटी उस तरफ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिल हुए, व खरज मिन सनीयति सुफला, और फिर मक्का से जब निकले तो जो निचली तरफ की पहाड़ी है उस तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से निकल गए। अल्लाह अकबर। तो चूंकि बाप चाह रहा था ना मक्का में दाखिले का, तो फिर ये भी पता होना चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फतह मक्का के मौके पर मक्का में दाखिल हुए तो कहाँ से दाखिल हुए? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदा की तरफ से दाखिल हुए। आज हम इसी बाब को मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़, बाबु तमत्तो से इंशाअल्लाह हम अगले हफ्ते पढ़ेंगे, जो तमत्तो का मतलब है जो हज की तीन किस्में हैं, तमत्तो, किरान, इफ़राद, उससे इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीक में पढ़ेंगे। अगली हदीस है अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा قال, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की हदीस से कहते हैं कि दाखल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल बैत व उसामा इब्न ज़ैद व बिलाल व उस्मान इब्न तलहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्लाह में उस घर में दाखिल हुए, हज़रत उसामा बिन ज़ैद दाखिल हुए, हज़रत बिलाल दाखिल हुए, हज़रत उस्मान बिन तलहा दाखिल हुए, ये चारों दाखिल हुए। फ़अग़लक़ू अलैहिमुल बाब, फिर दाखिल होकर उन्होंने दरवाज़े को बंद कर लिया। अब दरवाज़े को बंद कर लिया, फ़लम्मा फ़तहू, जब उन्होंने दरवाज़े को खोला, कुन्तु अव्वला मन वलजा, तो मैं सबसे पहले था जो दाखिल होता। जैसे ही दरवाज़ा खुला काबतुल्ला का, तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं मैं सबसे पहले दाखिल हुआ। फ़लक़ीतु बिलालन, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम हज़रत बिलाल से मिला। फ़सअल्तुहु, मैंने उनसे सवाल किया, हल सल्लफ़ीही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ काबतुल्ला के अंदर नमाज पढ़ी है? क़ाला नआम, उन्होंने कहा हाँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर नमाज पढ़ी है। कहाँ? बैनल अमूदैनिल यमानियैन, ये जो दो यमानी अमूद है ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों सुतूनों के दरमियान नमाज पढ़ी है। बैतुल्ला के अंदर जो उमूद हैं, सुतून हैं, उनमें से दो यमन वाली तरफ है, जिनको रुकने यमानी वाली तरफ, उनको यमानी कहा जाता है। तो हज़रत बिलाल ने बताया हाँ, ये जो दो रुकने, ये जो दो यमानी उमूद हैं, सुतून हैं, इनके दरमियान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी है। अल्लाह, दुआ करें अल्लाह हमें भी ये शर्फ़ व मंजिलत अता करें कि कभी हम भी काबतुल्लाह के अंदर दाखिल हों और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत पर अमल करें। अल्लाह हम सबको तौफीक अता करें। आमीन। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन दो सुतूनों के दरमियान नवाफिल अदा किए, हम भी जाएँ और जहाँ वहाँ जाकर नवाफिल को अदा करें। और आपको पता है काबतुल्लाह के अंदर चारों तरफ किसी भी तरफ रुक करके नमाज अदा की जा सकती है, जिस तरह मस्जिद हराम के अंदर आप मस्जिद हराम की जिस तरफ भी हों, चारों तरफ में से आप मुंह करके नमाज पढ़ सकते हैं। आगे चलते हैं जी। अन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, अन्नहु जाअ इलल हजरिल अस्वद फ़क़बलहु, हज़रत उमर हजरे से अस्वद के पास आए और आकर उसको बोसा दिया। वक़ाला, और कहने लगे, इन्नी ला अअलमु अन्नका हजर, मुझे अच्छी तरह से मालूम है कि तू एक दरख्त है, एक एक पत्थर है, मैं जानता हूँ
इन्नी लाअलमु, बेशक अलबत्ता मैं जानता हूँ, अन्ना का हजर कि तू एक पत्थर है, ला तदुर्रु वला तन्फा, ना तू नुकसान दे सकता है ना तू फ़ायदा दे सकता है, तू तो बस एक पत्थर है। वलौला अन्नी रायतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युक़ब्बिलुका मा क़ब्बलतुका, और अगर मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना देखा होता कि वो तुझे बोसा दे रहे थे, तो मैं कभी भी हजरे अस्वद तुझे बोसा ना देता। अल्लाहु अकबर। ये कौन फरमा रहे हैं? हजरत उमर। किससे कह रहे हैं? हजरे अस्वद को मुखातिब करके उसको बोसा दिया। यानी आप देखिए ना, ये वो सहाबा किराम है जो कदीम जमाने के अंदर, इनमें से कई लोग ऐसे हैं जो बकायदा बुतों की इबादत किया करते थे, उन पत्थरों की इबादत किया करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चंद साल की मेहनत से, दावत से इनकी ज़िंदगियों में इनकलाब आ गया, ज़िंदगियों में ऐसी तब्दीली आ गई कि हज़रत उमर हजरे अस्वद से ये कह रहे हैं कि ए हजरे अस्वद, मुझे पता है कि तू पत्थर है, तू कोई नफ़ा नुकसान नहीं दे सकता, इतना फजीलत वाला पत्थर, उसके बावजूद अकीदा ये होना चाहिए कि ये पत्थर कोई नफ़ा नुकसान नहीं दे सकता। और फिर फरमाने लगे, अगर मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना देखा होता ना कि तुझे बोसा दे रहे थे, तो मैं कभी तुझे बोसा ना देता। हाँ, मैंने देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुझे बोसा दे रहे थे, तो मैं इस वजह से तुझे बोसा देता हूँ। अल्लाह अकबर। अन अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाल, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रवायत क़ाला, कहते हैं तौफ़ अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी हज्जतिल वदाई अला बईरिन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवाफ़ किया हज्जतुल वदा के मौके पर एक ऊँट पे, एक ऊँट पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवाफ़ किया। यस्तलीमु रुकन बिमहजनिन, अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँट पर सवार हैं, तो अब जाहिर बात है हजरे अस्वद का जब बोसा लेने का वक्त आया तो फिर कैसे बोसा लिया जाएगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँट से उतरे नहीं, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, जब हजरे अस्वद के पास आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महजन कहते हैं लाठी को, आसा को, उस आसा के साथ इस्तलाम कर लिया, लाठी को हजरे अस्वद पर लगा लिया और उसको छू लिया। ये है इस्तलाम। बोले ये क्या है? इस्तलाम। नीचे माना बताया गया है कि अल महजन का मतलब है आसन महनीयतुर रास। महजन कहते हैं ऐसी लाठी को जो आगे से थोड़ी सी झुकी हुई हो। बोले ऐसी लाठी जो आगे से थोड़ी सी झुकी हुई हो, माइल हो, उसको अरबी जुबान में क्या कहते हैं? अल महजन। क्या कहते हैं जी? अल महजन। बीच से दो हदीसें रह गई, इंशाल्लाह हम उनकी तरफ आते हैं। जी, अन अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा से रवायत है, काला कहते हैं लम अरन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यस्तलिमु मिनल बैति इल्ला रुक्नैनिल यमानियैन, मैंने नहीं देखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आप बैतुल्लाह का इस्तलाम कर रहे हैं मगर दो यमानी अरकान, रुकनैन, दो रुकन, दो कोने। रुकन असल में लफ्जी में लफ्जी माना है इसका नुक्कर, कोना। दो जो यमनी काबतुल्लाह के कोने हैं ना, अच्छा यमनी कोने से मुराद कौन है? एक वो जो रुकने यमानी वाली साइड है, एक हजरे अस्वद। तो ये जो दो कोने थे, हजरे अस्वद जहां नसब था और जो रुकने यमानी की तरफ जो कोना है, इन दोनों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तलाम किया। और याद रखिए जब बोसे का जब वक्त आएगा ना, हम में से कुछ लोग ऐसे हैं वो जो हजरे अस्वद का तो बोसा लेना मशरू है, वो जाकर रुकने यमानी का भी बोसा लेते हैं। नहीं, रुकने यमानी का बोसा नहीं लिया जाएगा, उसका इस्तलाम है। इस्तलाम का मतलब है उसको छूना, बस उस कोने पर हाथ फेरा जाएगा और हजरे अस्वद का बोसा लिया जाएगा। और अगर रश वगैरह है, हजरे अस्वद का बोसा लेना मुमकिन नहीं है, तो फिर सेकंड ऑप्शन ये है कि हजरे अस्वद को हाथ फेर कर हाथ का बोसा ले लिया जाएगा।
ये भी मुमकिन नहीं तो लाठी वगैरह से मस कर लिया जाएगा, ये भी मुमकिन नहीं तो आखिरी सूरत है कि हजरे अस्वद की तरफ इशारा करके अल्लाहु अकबर कहकर, पहला अगर चक्कर है तवाफ का तो बिस्मिल्लाह ही अल्लाहु अकबर कहकर और बाकी चक्करों में अल्लाहु अकबर कहकर चक्कर चक्कर शुरू कर लिया जाएगा। अब यहां पर अक्सर लोग ये गलती करते हैं कि जब वो हाथ बुलंद करते हैं हजरे अस्वद की तरफ तो वो अल्लाहु अकबर कहने के बाद हाथ पे बोसा देते हैं, नहीं, हाथ पे बोसा तब दिया जाएगा जब आपका हाथ हजरे अस्वद को टच हुआ है। अब जब हाथ टच नहीं हुआ तो फिर हजरे अस्वद फिर हाथ पर बोसा नहीं दिया जाएगा बल्कि सिर्फ उसको उसकी तरफ इशारा कर दिया जाएगा, और अगर टच हुआ है तो फिर हाथ पर बोसा दिया जाएगा। समझ आ गई ना मसला आपको? तो यह मतलब है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों का इस्तेलाम किया। दो कोने हैं, यमानी इसलिए कहते हैं क्योंकि ये यमन वाली साइड पर है इसका रुख, बीच में जो दो दिशा रह रही है आप उनको सुन लीजिए। एक वाकया पेश आया, वाकया ये पेश आया कि जब मुसलमान हिजरत करके मदीना गए तो मदीना के अंदर एक बुखार की वबा फैलती थी और बड़ा शदीद बंदे उसमें मुब्तला हो जाया करते थे। सालाना या हर कुछ अरसे के बाद वो वबा फैलती थी, एक बुखार होता था और उस बुखार को कहते थे हुम्मा यसरब, यसरब का बुखार, क्योंकि मदीने का पुराना नाम यसरब है तो यसरब का हुम्मा बुखार। अब हुआ इस तरह कि जब मुसलमान हिजरत करके मदीना गए तो मक्का वालों ने यह बात मशहूर कर दी कि मुसलमान बेचारे तो मक्का के मदीना के अंदर जो बुखार होता है हुम्मा, उसकी वजह से बहुत कमज़ोर हो चुके हैं, मुसलमान बहुत कमज़ोर हो चुके हैं। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हिकमत अमली ये अपनाई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को ये हुक्म दिया कि वो रमल करें, एक तो इस्तिबा करें, इस्तिबा होता है अपना दायां कंधा नंगा करना सात चक्रों में, और रमल होता है सिर्फ पहले तीन चक्रों में रमल होता है, ज़रा ज़रा वो जो जिस तरह बाज़ अफराद ट्रेनिंग ले रहे हों फौज वगैरह के लोग या कोई ट्रेनिंग चल रही हो और जिस्म को हरकत देकर चला जाता है, कदम उठा उठा कर चलना, उसको अरबी जुबान में रमल कहते हैं, यानी ऐसा चलना जिससे मट्टी या रेत उड़ती है। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये हुक्म दिया, मुशरिकीन मक्का ने मुसलमानों के कंधे वगैरह देखे कि माशाल्लाह मजबूत हैं, गोश से पुर हैं, कोई कमज़ोर नहीं हुए, इनकी चाल देखी तो उन पर रोब तारी हो गया, और जो अफवाह फैली थी मदीना के बुखार के बारे में वो सारी अफवाह दूर हो गई। अब ये है तो वक्ती इबादत थी, लेकिन फिर बाद वाले वक्त में भी ये सुन्नत जारी हो गई कि आज भी उम्रे के अंदर सात के सात चक्रों में कंधा नंगा किया जाए और पहले तीन चक्रों में रमल किया जाएगा, इल्ला ये कि शदीद रश वगैरह की वजह से, जैसा आजकल के याम में होता है रश वगैरह की वजह से आपके रमल से दूसरे किसी मुसलमान को तकलीफ पहुंच जाती है तो फिर रमल नहीं करना, फिर आप नॉर्मल चाल चलेंगे, क्योंकि ये एक मुस्तहब अमल है, सुन्नत है, और मुसलमान को तकलीफ ना देना ये ज़रूरी है। अब हदीस पढ़िए आपको समझ आएगी। अन अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाल, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं लम्मा क़दिमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व असहाबुहु मक्का था, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी मक्का में आए, फ़क़ाल अल मुशरिकून, तो मुशरिकून ने कहा इन्नहु यक़दमु अलैकुम क़ौमुन, तुम्हारे पास एक ऐसी कौम आ रही है, वाहनतहुम हुम्मा यसरिब, यसरिब के बुखार ने उन्हें कमज़ोर कर दिया है। फ़अमरहुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को ये हुक्म दिया अन यरमलुल अश्वात सलासता, कि वो तीन चक्कर में रमल करें, वह अयमशु मा बैन रुकन यैन, और रुकन यैन के दरमियान चलें, वहाँ पर चलें और बाकी रमल करें, वलम यमनाहुम, और उन्हें मना नहीं किया यरमलु अल अश्वात कुल्लहा, कि वो बाकी चक्करों में भी रमल करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे उन्हें मना नहीं फरमाया, मगर इल्ला लिबकाउ अलैहि, मगर उन पर शफकत करते हुए,
मतलब ये भी तो हो सकते हैं रहते हैं, तीन चक्रों में क्यों है रमल, सात चक्रों में क्यों नहीं है। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत थी, शफ़क़त थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चाहा कि तीन चक्रों में ही काफ़ी है ताकि लोग मुशक्क़त में ना पड़ जाए। अल्लाह अगली हदीस है हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की रवायत, काला कहते हैं रअईतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हीन यक़दमु मक्का, कहते हैं मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा जब आप मक्का में तशरीफ़ लाए, इदस तलम रुकन अस्वदा, जब रुकन अस्वद को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छुआ, अव्वल मा यतूफ़ु यखुब्बु थलाथत अश्वात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले क्या करते, हजर अस्वद का बोसा लेते या इस्तेलाम करते, रुकन अस्वद या हजर अस्वद जो है उसका इस्तेलाम करते, अव्वल मा यतूफ़ सबसे पहले जो तवाफ करते, वह यखुब्बू, यखुब्बू का मतलब वो ये रमल करते, सलाथा ताशवा तीन चक्रों में, तीन चक्रों में फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमल किया करते थे। अल्लाह तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज से मुतालिक कुछ सुन्नतें हैं, कुछ तरीक़ाकार हैं जो कि आप इन अय्याम के अंदर अल्लाह की तौफीक से पढ़ रहे हैं। यहाँ तक का हमारा मौजू आज ही था, इंशाअल्लाह आने वाला दर्स हमारा शुरू होगा बाबू तमत्तो से, क्योंकि ये हदीस अगरचे पाँच मिनट का टाइम बाकी है, हमें मुकम्मल कर लेनी चाहिए, लेकिन ये इतनी तवील हदीस है कि इसको मुकम्मल करने में हमें 10 से 15 मिनट लग जाएंगे, तो इंशाअल्लाह हम मुकम्मल अहकाम मसाइल को बयान भी नहीं कर पाएंगे। तो बेहतर है कि अगले हफ्ते में इंशाअल्लाह हदीस 226 से हम पढ़ें, जिसके अंदर पूरा हज का तरीका है और तमत्तो का बयान है कि जो हज तमत्तो होता है जिसके अंदर हाजी जाकर उमरा करके अहराम खोल देता है और फिर 8 ज़िलहज्जा का इंतज़ार करता है ताकि वो मिना जाए, और हज के दीगर अहकाम मसाइल भी इंशाअल्लाह आने वाले चैप्टर के अंदर आएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें तौफीक अता करे। वमा तौफीकुना इल्ला बिल्लाह, व सल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमाइन।